हे गाइस, ये छोटे से शॉर्ट वीडियो हमारे मैकेनिक भाई के लिए, क्योंकि एक सवाल है, आपको एक वीडियो दिखाया जाएगा और आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि किस चीज़ का भाई नॉइज़ है। ठीक है, वीडियो को पूरा देखिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना भाई। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।